जापान में आए भयानक भूकंप ने कहर मचा दिया है। यहाँ आया भूकंप इतना तेज था कि पूरा का पूरा शॉपिंग मॉल लगभग तबाह हो गया है। इस हादसे में अब तक 13 लोगों की मौत हो चुकी है। मॉल के मलबे में कई लोगों के फंसे होने की आशंका है और राहत बचाव टीमें उन्हें निकालने की कोशिश में जुटी हैं। मंगलवार को आए 7.1 तीव्रता के इस भूकंप ने जापान के दक्षिण पश्चिमी कुमामोटो इलाके में भारी तबाही मचाई है। कई घर जमीन पर गिर गए, जगह जगह आग लग गई, पुल टूट गए और हजारों घरों की बिजली चली गई। जापान की प्रधानमंत्री सनाए ताकाइची ने टोक्यो में कहा कि 13 लोगों की मौत हुई है। बड़ी संख्या में इमारतें गिर गई हैं, आग लगी है और सड़कें भी बुरी तरह क्षतिग्रस्त हुई हैं। सरकार के प्रवक्ता मिनोरू किहारा ने बताया कि 7 लोग गंभीर रूप से घायल हैं। बुधवार सुबह तक क्यूशु द्वीप के 3 इलाकों में बने 506 राहत शिविरों में 9,000 से ज़्यादा लोग शरण ले चुके थे।